जब वैज्ञानिक समुद्र में होने वाले प्रदूषण पर रिसर्च कर रहे थे, तब उन्हें समुद्र में अचानक एक अनोखा कवक मिलता है। यह कवक धीरे धीरे प्लास्टिक को खा रहा था, जो बहुत हैरानी की बात है, क्योंकि प्लास्टिक प्रदूषण पृथ्वी के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है, जिसको पूरी तरह से नष्ट करना मुश्किल है। लेकिन इस कवक पर रिसर्च करने के बाद साइंटिस्ट को पता चला है कि यह कवक प्लास्टिक को तोड़कर ऐसे तत्वों में बदल देता है जो पृथ्वी पर फर्टिलाइजर का काम करती है। इस खोज से वैज्ञानिक बहुत खुश है, क्योंकि भविष्य में इस कवक का प्रयोग प्लास्टिक को पूरी तरह से खत्म करने के लिए किया जा सकता है, जिससे समुद्री जीवन को बचाने में मदद मिल सकती है। यह खोज मानवता के लिए एक नई उम्मीद की किरण है। और हाँ, ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस के लिए लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।